क्या हुआ रिजा? आप कहाँ जा रही हो तैयार होके? अहमद रजा पास। फिर आप लोग कहाँ जाओगे? चिड़ियाघर जाओगे? मुझे भी ले चलो ना साथ में। नहीं। ले चलो ना प्लीज। आप अकेली जाओगी? हाँ। मुझे भी ले चलो ना। नहीं। अच्छा, वहाँ आप क्या क्या देखोगी चिड़ियाघर जाके? हाँ। वाह, शेर देखोगी आप? और क्या क्या देखोगी? और क्या देखोगी? चिड़िया देखोगी? हाँ, वहाँ पर हम शेर देखेंगे, चिड़िया देखेंगे। आपको शेर खाता है? कैसे खाता है? ऐसे खाता है? फिर आप भी खा जाना शेर को। कैसे खाओगी? ये आपकी किट्टी है? हाँ। है? इसको भी लेके जाओगी आप साथ में? आपकी डॉल को भी लेके जाओगी? हाँ, ठीक है, हम चलेंगे फिर, है ना?